किसान अपने अमरूदों के बगीचे में रहता था। पास में ही एक तोता भी रहता था। तोता माँ बनने वाला था, इसलिए बरसात से पहले एक सुरक्षित घर ढूंढने की कोशिश करता है, लेकिन इस बार बरसात समय से पहले ही आ जाती है। किसान भी बारिश की जल्दी वजह से अपना घर नहीं छाप पाता है। तोता परेशान होकर किसान के पास मदद मांगने आता है, लेकिन किसान का घर भी उसे सुरक्षित नहीं रख सकता था। तो किसान और तोता बरसात के बीच ही कोई सुरक्षित जगह ढूंढने निकलते हैं। तेज बारिश में तोते को अब पेट दर्द होने लगता है और वह उड़ नहीं पाता। तभी किसान को पास ही एक पुराना लेकिन सुरक्षित घर दिखाई देता है और वह तोते को वहां ले जाता है। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही होती है। फिर रात में ही तोता अंडे दे देता है। कुछ दिनों में अंडों से प्यारे प्यारे बच्चे बाहर आ जाते हैं, लेकिन किसान बैठकर रोने लगता है क्योंकि तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।